साउंड इज मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ एडिटिंग। हम बहुत सारी चीज़ों को सिर्फ और सिर्फ साउंड से पहचानते हैं। अगर कोई घर में बर्तन गिर जाता है तो हमें पता लगता है, साउंड से पता चलता है कि कोई चीज़ गिरी है। वैसे एक बहुत सी छोटी सी मिसाल है, जैसा कि अब अगेन इसी को मैं दिखाता हूं। आप इन दोनों में साउंड डिफरेंस तो देख ही सकते हैं। साउंड इफेक्ट का हमारी जिंदगी में एक बहुत बड़ा रोल है और आपने मूवीज में भी देखा होगा, हर चीज का साउंड इंक्लूड किया जाता है। किसी के चलने का साउंड, किसी के भागने का साउंड, पंच मारने का साउंड, जहाज के उड़ने का साउंड, काफी तरह के साउंड जो है ना, हर तरह के साउंड जो है ना मूवी में ऐड किया जाता है मूवी को अच्छा बनाने के लिए। साउंड से जो आपकी वीडियो एडिटिंग यहां से ना यहां तक चली जाती है, उसका लेवल अप हो जाता है। तो आज की वीडियो में मैं आपको बहुत सारे साउंड जो है ना प्रोवाइड करने वाला हूं, जो कि आपके बहुत काम आने वाले हैं। लेकिन उस फाइल में मैंने पासवर्ड लगा रखा है, तो अगर आपने मेरी वीडियो पूरी देखेंगे तो मैं आपको बताऊंगा उस फाइल का पासवर्ड क्या है। तो बहुत सारे आपको साउंड मिल जाएंगे, एयरप्लेन का मिल जाएगा, वूश साउंड मिल जाएंगे, बैकग्राउंड साउंड मिल जाएंगे, फनी साउंड मिल जाएंगे, काफी तरह के जो है ना आपको साउंड मिल जाएंगे, जो कि आपकी एडिटिंग में बहुत आपको काम आएंगे। तो कुछ साउंड ये आप सुन लें, तो फिर इसके अंदर ही आपको पासवर्ड मिलेगा, तो आप ये साउंड चुनें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो उसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फिर सुनिए साउंड, और फिर जाके लिंक आपको जो है ना इसका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और पासवर्ड आपको चलती चलती वीडियो में मिल जाएगा।